प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम हमारा वतन पढ़ने जा रहे हैं, जो यूं है। न हो क्यों हमें दिल से प्यारा वतन, है जन्नत का टुकड़ा हमारा वतन। सुहाना है, सुंदर है, प्यारा वतन, हमारा वतन प्यारा प्यारा वतन। है दरिया रवां गीत गाते हुए, पुरानी कहानी सुनाते हुए। कहानी है सारी का सारा वतन, हमारा वतन प्यारा प्यारा वतन। ये सरसब्ज जंगल लहकते हुए, ये बागों के मंजर महकते हुए। लहकता महकता हमारा वतन प्यारा प्यारा वतन। बहारें हैं बागों पे छाई हुई, घटाएं हैं क्या रंग लाई हुई। खुशी से है भरपूर सारा वतन, हमारा वतन प्यारा प्यारा वतन। किसी से नहीं इतनी उल्फत हमें, जितनी वतन से मोहब्बत हमें। हमें जान दिल से है प्यारा वतन, हमारा वतन प्यारा प्यारा वतन। शायर फरमाते हैं कि हमारा वतन जो है, ये जन्नत का टुकड़ा है, ये जन्नत का टुकड़ा है। ये जो हमारा वतन है, बहुत ही खूबसूरत और बड़ा ही दिलपसंद है। यहाँ के सरसब्ज जंगल, सरसब्ज और शादाब जंगल हर एक का दिल मुँह लेता है। यहाँ बेशुमार खूबसूरत बाग हैं, जिनके नज़ारों से खुशबू फैलती है। इन लहलहाते जंगलों और महकते हुए फूलों के बाग और लहलहाते हुए सरसब्ज खेतों से हमारा वतन जो है बहुत प्यारा लगता है। इसलिए हमें ये जान दिल से प्यारा है। कौन? हमारा वतन। तो अब हम एक एक करके इसकी तशरीह करते हैं। ये मैंने थोड़ा सा आपको इसका खुलासा बोला, क्योंकि जो शायर का नाम यहाँ पे हमें नहीं दिया गया है। तो न हो क्यों हमें दिल से प्यारा वतन, है जन्नत का टुकड़ा हमारा वतन। शायर फरमाते हैं कि हमें अपना वतन दिल से ज़्यादा प्यारा क्यों न लगता हो, क्योंकि ये जन्नत का टुकड़ा है। सुहाना है, सुंदर है, प्यारा वतन, हमारा वतन प्यारा प्यारा वतन। शायर फरमाते हैं कि हमारा वतन जो है बहुत ही खूबसूरत है और बड़ा ही दिलपसंद है। इसलिए हमें हमारा वतन बहुत प्यारा लगता है दरिया रवां गीत गाते हुए, पुरानी कहानी सुनाते हुए। तो शायर फरमाते हैं कि हमारा वतन ऐसा वतन है जिसमें गुनगुनाते हुए दरिया रवां दवा है, जो ज़माने क़दीम से बह रहे हैं और अपने और वतन की तहज़ीब की याद दिला रहे हैं। कहानी है सारे का सारा वतन, हमारा वतन प्यारा प्यारा वतन। शायर फरमाते हैं कि हमारा वतन बहुत सी तहज़ीबों का गहवारा रहा है। इसलिए आज खुद ये तहज़ीबों की कहानी है। ये हमारा जो वतन है, ये बहुत ही प्यारा वतन है। ये सरसब्ज जंगल लहकते हुए, ये बागों के मंजर महकते हुए। तो शायर फरमाते हैं कि हमारे वतन में झूमते हुए सरसब्ज और शादाब जंगल हैं, और इसमें बेशुमार खूबसूरत बाग हैं, जिनके नज़ारों से खुशबू फैलती है। लहकता महकता हमारा वतन प्यारा प्यारा वतन। तो शायर फरमाते हैं कि हमारे वतन में लहलहाते हुए जंगल, महकते हुए फूलों के बाग और लहलहाते हुए सरसब्ज खेतों से भरा हुआ है। इसलिए जो हमारा वतन है बहुत प्यारा लगता है। बहारें हैं बागों पे छाई हुई, घटाएं हैं क्या रंग लाई हुई। शायर तो फरमाते हैं कि हमारे वतन में किस्म किस्म के फूलों के बाग लगे हुए हैं, जिनमें बहारें छाई हुई हैं। कभी कभी घटाएं भी आती हैं और इनको सैराब करके सरसब्ज शादाब बनाती है। खुशी से है भरपूर सारा वतन, हमारा वतन प्यारा प्यारा वतन। शायर फरमाते हैं कि इस खूबसूरत और
اس کی خوبصورتی اور حسن کی وجہ سے سارا وطن جو ہے بھرا ہوا ہے، اس لیے ہمیں اپنا وطن زیادہ سندر زیادہ محسوس ہوتا ہے۔ اسی سے نہیں اتنی الفت ہمیں جتنی وطن سے محبت ہمیں۔ تو شاعر فرماتے ہیں ہم اس وطن میں رہنے والے لوگوں کو کسی سے اتنی زیادہ الفت نہیں جتنی ہمیں اپنے وطن سے محبت ہے۔ ہمیں جان دل سے ہے پیارا وطن، ہمارا وطن پیارا پیارا وطن۔ تو شاعر فرماتے ہیں کہ ہمیں اپنی جان یا اپنا دل اتنے پیارے نہیں ہوتے جتنا پیارا ہمیں اپنا خوبصورت وطن ہوتا ہے۔ اس لیے جو شاعر ہے اس نے کہا ہے کہ ہمیں دل و جان سے بھی اپنا وطن جو ہے پیارا ہے، اس کی خاطر بہت سی قربانیاں ہم نے دی ہیں۔ تو بچوں اب اس کے کچھ الفاظ معنی ہم لکھیں گے یہاں پہ، 1 منٹ آپ ویٹ کیجیے۔ دریا رواں، دریا ہوا بہتا ہوا دریا، بہتا ہوا دریا۔ اسی طرح ہے کس قدر، کس قدر، کس قدر ہوا کتنا، شجر مانا درخت، خوشنما، خوشنما، خوشنما ہوا خوبصورت لگنے، خوبصورت لگنے والا، نظارہ، نظارہ ہوا منظر، نظارہ ہوا منظر، لہکتے ہوئے، لہکتے ہوئے، لہکتے ہوئے کیا ہوا جھومتے ہوئے، جھومتے ہوئے۔ اسی طرح ہے الفت، الفت کیا ہوا پیار محبت، پیار محبت۔ تو یہ کچھ الفاظ معنی تھے جو ہم نے یہاں پہ لکھے ہیں۔ اب خدا حافظ، فی امان اللہ۔